आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर इंस्टाग्राम पर वीडियो कॉल पर आवाज़ नहीं जा रही है तो ये प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। तो इसके लिए आप इंस्टाग्राम से बाहर आइए, उसके बाद फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग में आने के बाद नीचे आ जाइए और नीचे आने पर ये ऐप्स आएगा तो ऐप्स पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर ये मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा। तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फ़ोन में आ सकता है। हमारे फ़ोन में जैसे कि मैनेज ऐप्स आ रहा है तो मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। और यहाँ पे आने के बाद आप नीचे आ जाइए और नीचे आने पर आएगा ये इंस्टाग्राम कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे इस पर क्लिक करिए, उसके बाद ऐसा पेज आएगा। या फिर यहाँ पे आने का दूसरा तरीका है, इंस्टाग्राम के आइकन पे 2 से 3 सेकंड प्रेस करिए, उसके बाद ये ऐप इन्फो आएगा तो ऐप इन्फो पे क्लिक करिए और आप इस तरीके से यहाँ पे आ सकते हैं। तो अब यहाँ पे आने के बाद आएगा नीचे ये फोर्स स्टॉप, इस पे क्लिक करिए, उसके बाद ओके करिए। ऊपर ये स्टोरेज आएगा या फिर स्टोरेज यूसेज आएगा तो इस पे क्लिक करिए। नीचे आएगा ये क्लियर डेटा, तो क्लियर डेटा पे क्लिक करिए, क्लियर ऑल डेटा करिए, उसके बाद ओके करिए। तो ये करने से कोई आपका डेटा या फिर कुछ डिलीट नहीं होता है, बस आपका इंस्टाग्राम अकाउंट लॉग आउट हो जाएगा। तो आपको अपना आईडी पासवर्ड एंटर करके फिर से अपना अकाउंट लॉगिन करना पड़ेगा। तो क्लियर डेटा करने के बाद बैक आइए, उसके बाद आएगा ये ऐप परमिशंस, तो ऐप परमिशन पे क्लिक करिए। ऊपर अलाउड आएगा, नीचे नॉट अलाउड आएगा। नॉट अलाउड में आएगा ये कैमरा, तो कैमरा पे क्लिक करिए। ऊपर आएगा अलाउ ओनली वाइल यूजिंग द ऐप, तो अलाउ पे क्लिक करिए, अलाउ सेलेक्ट करिए, उसके बाद बैक आइए। अब नीचे ये माइक्रोफोन आएगा तो माइक्रोफोन पे क्लिक करिए, अलाउ पे क्लिक करिए और बैक आइए। अब नीचे ये फ़ोन आएगा तो फ़ोन पे क्लिक करिए, अलाउ करिए और बैक आइए। अब ये सारी परमिशंस यहाँ पे अलाउ करने के बाद आप यहाँ से बाहर आ सकते हैं। उसके बाद फ़ोन को बंद करके चालू करिए या फिर अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए और अपना आईडी पासवर्ड डालकर अपना अकाउंट लॉगिन करिए। और अब अकाउंट लॉगिन करने के बाद चेक करिए वीडियो कॉल में आपकी आवाज़ जा रही है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।